مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مجھے امید ہے انشاءاللہ کہ آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے. الحمدللہ ہم لوگوں نے دا اسٹوری آف پروفٹ یوسف علیہ الصلاۃ والسلام یسٹرڈے سے شروع کی ہوئی ہے، اور آج ہم اس کا سیکنڈ پارٹ انشاءاللہ کمپلیٹ کریں گے. میں نے سورہ یوسف کو تھری پارٹس میں ڈیوائڈ کیا ہے. انشاءاللہ آج ہم سیکنڈ پارٹ کی طرف جائیں گے، اور پہلے جو حصہ، جو پہلا پارٹ تھا سورہ یوسف کا، اس میں اس کو میں بریفلی تھوڑا سا آپ کو ایکسپلین کرتی چلوں کہ یوسف علیہ الصلاۃ والسلام ہی واز دا نوبل میسنجر آف اللہ سبحانہ و تعالیٰ، اور آپ حضرت ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام سے اسحاق علیہ الصلاۃ والسلام، اسحاق سے یعقوب اینڈ یعقوب علیہ الصلاۃ والسلام کے بیٹے تھے، اور حضرت ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام آپ کے فور فادرز تھے اور گریٹ گرینڈ فادرز تھے. اور اسی طریقے سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مبارکہ ہے جو کہ آپ حضرت یوسف علیہ الصلاۃ والسلام کے بارے میں فرماتے ہیں، الکریم ابن کریم ابن الکریم ابن الکریم یوسف بن یعقوب بن اسحاق بن ابراہیم، دا نوبل سن آف دا نوبل سن آف دا نوبل سن آف دا نوبل جوزف بن جیکب بن اسحاق بن ابراہم. دیٹس مین کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو یوسف علیہ الصلاۃ والسلام ہیں وہ ایک نیک کی اولاد ہیں، نیک کے بیٹے ہیں، اور نیک کے بیٹے ہیں پھر نیک کے بیٹے ہیں. دیٹس مین ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام نوبل، دین اسحاق علیہ الصلاۃ والسلام نوبل، دین یعقوب علیہ الصلاۃ والسلام نوبل، اینڈ دین حضرت یوسف علیہ الصلاۃ والسلام ہی واز دا نوبل میسنجر آف اللہ سبحانہ و تعالی. تو اس کا تھوڑا سا میں بریفلی آپ کو بتاتی چلوں کہ یسٹرڈے ہم لوگوں نے پڑھا تھا کہ حضرت یوسف علیہ الصلاۃ والسلام کے جو ہیڈ ٹین اسٹیپ برادرز تھے آپ کے، اور وہ آپ سے جیلسی کرتے تھے بیکاز حضرت یعقوب علیہ الصلاۃ والسلام جو تھے آپ سے بہت زیادہ محبت کرتے تھے، اور وہ اس جیلسی میں آئے تھے کہ ان کا باپ جو ہے اس کا جو زیادہ تر توجہ اور پیار ہے وہ حضرت یوسف علیہ الصلاۃ والسلام سلام کی طرف ہے. تو اس محبت اور پیار کی وجہ سے وہ حضرت یوسف علیہ السلام سے جیلسی کرنے لگے، یہاں تک کہ انہوں نے کنسپریسی کی اور آپ علیہ السلام کو ان ڈیپتھ آف ڈارک ویل اس کے اندر انہوں نے ڈال دیا، اور پھر وہاں سے ایک کاروان گزرا، وہاں انہوں نے اس حضرت یوسف علیہ السلام کو باہر نکالا، اور یوسف علیہ السلام کو باہر نکالنے کے بعد آپ کے بھائیوں نے دیکھا کہ یوں نہ ہو کہ یہ اس کو واپس لوٹا دیں. انہوں نے کہا کہ یہ ہمارا بھاگا ہوا غلام ہے، ہم اس کو بیچنا چاہتے ہیں. دین دے سولڈ حضرت یوسف علیہ الصلاۃ والسلام ان اے فیو پرائز، بہت لیس منی میں، یعنی کہ انہوں نے آپ کو بیچ دیا تھا، اور وہ کاروان جو تھا وہ ایجپٹ میں گیا. پھر وہاں پہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے حضرت یوسف علیہ الصلاۃ والسلام کو کیسے اندھیرے کنویں سے نکال کر اللہ نے عزیز مصر جو گورنر آف ایجپٹ تھا اس کے گھر میں بہترین لگزیریس لائف کے ساتھ اللہ نے آپ کو زندگی عطا فرمائی تھی، بیکاز ہی واز ویری ویری پیشنٹ all the time. جتنا بھی گزرا تھا آپ کے بھائیوں کے ظلم و ستم، دا ابیوزو جو ان کا آپ کے ساتھ رویہ تھا، اور آپ کو وہ مارتے تھے بفور دے تھرون ہم ان ٹو دا ڈارک ویل، تو پھر حضرت یوسف علیہ الصلاۃ والسلام ہی نیور ایور کمپلین ٹو اللہ سبحانہ و تعالیٰ، بٹ ہی بیکیم اینڈ ہی ریمینڈ پیشنٹ، اور وہ صبر کے ساتھ رہے تھے، اور اللہ نے ان کے صبر کا ان کو یہ اجر عطا کیا تھا کہ آپ کو بادشاہ عزیز مصر دا گورنر آف ایجپٹ کے گھر اللہ نے بہترین زندگی گزارنے کے لیے اللہ نے آپ کو وہاں پہ چن لیا تھا. اور اس چیز کو اللہ نے قرآن میں مینشن کیا ہے، دس ڈڈ بی اسٹیبلش یوسف علیہ الصلاۃ والسلام ان دا لینڈ بائی پرووائڈنگ ہم اے ڈویلنگ
in the household of the governor of Egypt, Allah provided Yusuf alayhi salam with a place of firm footing and support, that we might teach him the interpretation of stories and the understanding and the interpretation of dreams. And Allah has full power over his affairs, but most of the people do not know. When he wants to make something happen, he creates mean that which the people cannot discover by themselves. Aur phir Allah subhanahu wa ta'ala ne Hazrat Yusuf alaihi salatu wassalam ko at the palace of the governor of the Egypt unke ghar mein rakha tha aur behtareen aapko ek lifestyle ata farmaya tha. Then hum logon ne ye padha tha uske baad ke Hazrat Yusuf alaihi salatu wassalam from the age of 12, because the many scholars says nobody sure, कोई भी नहीं जानता कि उनकी एग्जैक्ट एज क्या थी, बट अकॉर्डिंग टू द ओपिनियंस ऑफ मैनी स्कॉलर्स के फ्रॉम द एज 12 टू एज 18, हजरत यूसुफ अलैहि 17 और 18, हजरत यूसुफ अलैहि सलातो वसलाम ही स्टेड एट द पैलेस ऑफ गवर्नर ऑफ इजिप्ट. आप अजीज मिस्र के घर में रहे थे और आपको आपको अल्लाह ने वहाँ पे नौजवानी अता फरमाई. और जो अजीज मिस्र की जो वाइफ थी जुलेखा, वो जो उसने आपकी जवानी की उम्र को देखा, आपके हुसन को देखा, तो आपका हुसन इस कदर जवानी में आप इतने खूबसूरत थे कि कोई भी अपनी आंखों से आपके हुसन को नहीं देख सकता था, यानी कि आपके चेहरे पे निगाह नहीं जम सकती थी कि कोई आपको देखता तो दैट उसको अपनी आंखों को फेरना पड़ता था कि टिक नहीं सकती थी आपके हुस्न यूसुफ पर निगाहें. तो जुलेखा को हज़रत यूसुफ अलैहि सलातो वसलाम की खूबसूरती इतनी अट्रैक्ट की दैट शी ट्राइड टू सीड्यूस्ड हिम, कि उसने हज़रत यूसुफ अलैहि सलातो वसलाम को अपनी तरफ माइल करना चाहा था. और गुनाह की तरफ उसने जब माइल करना चाहा तो फिर वो आपको हज़रत यूसुफ अलैहि सलातो वसलाम को वो अपने घर के पिछले से पिछले 7 दरवाज़ों से पिछले कमरे में ले गई. तो इस चीज़ को भी अल्लाह ने कुरान में कम्प्लीटली मेंशन किया है कि किस तरीके से उसने शी ट्राइड टू सीड्यूस्ड हिम. एंड इन दीज वर्सेस अल्लाह हैज़ मेंशन द एक्ट ऑफ सेडक्शन ऑफ द ऑफ जुलेखा टू जोसेफ एंड हाउ शी वांटेड फ्रॉम हिम टू डू विच वाज नॉट बेनिफिटेड टू हिज पर्सनैलिटी एंड पोजिशन. कि ऑब्वियसली हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम एक नबी थे और एक नबी के बेटे थे और एक नबी के पोते थे. He was the great grandson. He was the grandson, and he was the son of a prophet. और वो आपको उस गुनाह की तरफ बुला रही थी that was not befitted to his personality and position. And she was a woman of high society and wealth and a wife of a minister, beautiful and youthful. वो खूबसूरत थी और नौजवान थी. She dressed her most beautiful clothes, then closed the door and invited him to herself. She was attracted towards him only because he was a handsome youth and awesome appearance. However, he was a prophet and a descendant of prophets, so his Lord saved him, committed indecency and protect him from the evil plots of the women. कि जो जो जुलेखा ने आपके लिए एक प्लानिंग की थी और आपको अपनी तरफ गुनाह की तरफ बुलाना चाहा था, अल्लाह सुबहाना व तआला सेव्ड हज़रत यूसुफ अलैहि सलातो सलाम फ्रॉम ऑल द इविल प्लॉट्स ऑफ द वीमेन. ही इज़ फ्रॉम वन ऑफ दोज 7 ग्रुप्स हु आर मेंशन इन दिस हदीस. कि हज़रत यूसुफ अलैहि सलातो सलाम जो हैं उस कैटेगरी में आते हैं जिनको अल्लाह अपने अर्श के साए में जगह अता करेंगे. दीज आर द 7 टाइप ऑफ पीपल्स. इंशाल्लाह हम लोग इस पे भी बाद में बात करेंगे कि ये कौन से लोग हैं जिनको अल्लाह अपने अर्श के साए में जगह अता करेंगे. हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम इस पूरी जो हदीस मुबारक इससे रिलेटेड है, जो कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने निशानियां बताई हैं कौन से 7 लोग हैं जिन्हें अल्लाह अपने अर्श के साए में जगह अता करेंगे. उनमें हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ही इज़ एट द टॉप प्रायोरिटी, क्योंकि आप में वो सातों की सातों जो क्वालिटीज़ हैं, सातों की सातों खूबियाँ हैं जो अल्लाह अपने अर्श के साए में जिनको जगह अता करेंगे. इसके बाद Anyhow, the wife of the minister seduced Yusuf towards her and she pursued him. But Yusuf said, I seek Allah's refuge. Surely he is my Lord.
and meaning her husband, he had given me good lodging, he has done good to me and treated me well with honor and dignity. Hazrat Yusuf alayhi salatu wasalam ne kaha ki Allah mujhe zarur tumhare makro fareb se aur in tamam baaton se bacha ke rakhenge, kyunki mera rab to wo hai ki jisne tumhare hi ghar mein tumhare husband ki kafalat mein mujhe Allah ne behtareen गुड लॉजिंग, मुझे अल्लाह ने बेहतरीन तरीके से मेरा मेरा लाइफ मुझे ब्रॉट अप किया है बहुत सी फेवर्स के साथ, बहुत सी ब्लेसिंग्स के साथ, और अल्लाह सुभान व तआला ने मुझे तुम्हारे ही घर में इज्जत और इकराम के साथ एक बेहतरीन जिंदगी अता की है। तो इसके बाद हज़रत यूसुफ अलैहि सलातो वस्सलाम जो थे वो बाहर की तरफ दौड़े अपने आप को बचाने के लिए, एंड ज़ुलैखा जो थी वो पीछे थी, उन्होंने अपने आप को उन्होंने यूसुफ को अपने तरफ माइल करने के लिए उनका उनकी जो शर्ट थी उसको पीछे से पकड़ा तो वो रिप्ड हो गई। और इस चीज़ को कुरान में अल्लाह ने थ्रू चाइल्ड अल्लाह ने हज़रत यूसुफ अलैहि सलातो वस्सलाम के लिए एक गवाही बना दिया था। और गवाही जिस बच्चे ने दी थी वो चंद महीने का बच्चा था जिसने ज़ुबान से गवाही दी, कि अब चंद महीने का बच्चा कैसे बोल सकता है, उसको तो जुबान अल्लाह ने अता की थी। इसी तरीके से अल्लाह ने दो कुरान पाक में दो ऐसे बच्चों का बताया है जिन्होंने कलाम किया था अपनी माँ की गोद में। द फर्स्ट वन इज हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम के बारे में जिस बच्चे ने गवाही दी थी कि वो दूध पी रहा था एंड ही वॉज ओनली फ्यू वीक्स ओल्ड और उसने गवाही दी थी। एंड द सेकंड वन इज़ हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम, व्हेन हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम आई थी अपने बेटे ईसा अलैहिस्सलाम के साथ वापस अपनी बस्ती में, तो लोगों ने द पीपल्स दे ट्राइड टू ब्लेम्ड हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम, देन ईसा अलैहिस्सलाम ने अपनी वालिदा के लिए गवाही दी थी कि मेरी माँ सच्ची और पाकीज़ा है और आई एम द मैसेंजर ऑफ अल्लाह सुभाना व तआला। तो ये दो बच्चे थे जिन्होंने अपनी माँ की गोद में कलाम किया था और लोगों से किया था, और इन दोनों की अल्लाह ने कुरान में मेंशन किया है। सो आफ्टर दिस आफ्टर दैट सो द बोथ ऑफ देम दे रेज्ड टुवर्ड्स द डोर, यूसुफ रन टुवर्ड द डोर fleeing from her so he could escape from there, but she followed him. They encountered her husband at the door, so at once she changed her behavior and said to her husband, accusing Joseph, is there no punishment for the one who intends evil towards your wife but either imprisonment or a painful chastisement? Ke aur jab Hazrat Yusuf alayhi salatu salam दरवाज़ों की तरफ बढ़े, दे वर लॉक्ड, और अल्लाह के हुक्म के साथ वो ऑटोमेटिकली खुलते गए। जैसे ही हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम वो एक दरवाजे के करीब पहुंचते, ऑटोमेटिकली दरवाज़ा खुल जाता था। और उसके बाद हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम जब वो आखिरी दरवाजे पर पहुंचे और वो खुला, तो उन्होंने देखा कि वहाँ पर अज़ीज़े मिस्र जो मिनिस्टर ऑफ द इजिप्ट वो खड़ा था, और उसकी बीवी ने जैसे ही अपने हस्बैंड को देखा, शी चेंज हर स्टेटमेंट, और उसने फौरन ही अपनी सारी स्टेटमेंट को बदल लिया, एंड शी वॉन्ट्स टू क्लियर हर सेल्फ इन फ्रंट ऑफ हर हस्बैंड, उसने अपने आप को अपने हस्बैंड से क्लियर करना चाहा कि ये तुम्हारा गुलाम है और इसने मेरी तरफ जो है गलत नीयत से आने की कोशिश की थी, तो क्या तुम नहीं चाहते कि तुम इसको सजा दो या इसको इम्प्रिजनमेंट कर दो या इसको तुम कैद में कर दो? तो उसके बाद जो था हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम जो थे उन्होंने कहा कि मैं इस चीज़ पर गवाही देता हूँ कि जो ये ज़ुलैहा कह रही है, एंड हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम उन्होंने कहा कि मैं इस चीज़ की गवाही कि कौन सच्चा है कौन झूठा है ये बच्चा देगा। और एक करीब में ही एक औरत अपने बच्चे को दूध पिला रही थी और उस बच्चे ने गोद में गवाही दी कि हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम जो हैं वो अगर उनकी शर्ट जो है वो पीछे से, इफ़ द शर्ट इज टॉर्न फ्रॉम द फ्रंट शी हैज स्पोकन ट्रूली एंड ही इज़ अ लायर, बट इफ़ द शर्ट इज टॉर्न फ्रॉम द बैक हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम इज ट्रूली एंड द ज़ुलैहा इज़ अ लायर, कि अगर कमीज पीछे से फटी है तो यूसुफ अलैहिस्सलाम ही इज़ अ ट्रूथफुल वो सच बोल रहे हैं, और अगर कमीज आगे से रिप्ड है तो फिर हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम जो हैं वो सही नहीं कह रहे बल्कि ज़ुलैहा जो है वो सही कह रही है। तो इसके बाद जब देखा गया, सो व्हेन दे सो हिज शर्ट टॉर्न फ्रॉम द बैक
Her husband said, "Indeed, it is a plot of you, woman. Surely your plot is great." Her husband said that what has happened is her conspiracy. It was she who seduced him and then accused him of indecency. फॉल्सली. इसके बाद हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम की जब गवाही दी गई और देखा कि उनकी जो शर्ट है वो पीछे से रिप्ड है, तो अजीज मिस्र ने अपनी बीवी से कहा कि तुम्हें चाहिए कि तुम अल्लाह से माफी तलब करो, बेशक तुमने एक गलत काम किया है. देन हर हस्बैंड ट्राई टू इग्नोर वॉट हैपन एंड सेड, ओ जोसेफ, फॉरगेट दिस मैटर, डू नॉट मैंशन टू इट टू एनीबडी एल्स, बिकॉज इट इज बेटर टू हाइड दिस फ्रॉम हाइड दिस सॉर्ट ऑफ अफेयर्स देन टू रिवेल इट. बिकॉज वो अजीज मिस्र खुद भी एक ऑब्वियसली एक अहदेदार था और यूसुफ अलैहिस्सलाम उनके स्लेव थे, और उन्होंने कहा कि इट्स बेटर टू हाइड इट, यूसुफ आपको किसी से भी ये वाकया मेंशन नहीं करना चाहिए. एंड देन आस्क्ड हर टू सीक फॉरगिवनेस फॉर हर सिन एंड टू रिपेंट फ्रॉम इट. कि हालांकि यूसुफ अलैहिस्सलाम ने उस वक्त अभी तबलीग शुरू नहीं की थी, क्योंकि जुलैहा जो थी अपने बुतों की पूजा करती थी, और उसके हस्बैंड ने कहा कि तुम्हें चाहिए कि तुम जाके अपने खुदा से माफी तलब करो क्योंकि तुमने एक गुनाह किया. तो गुनाह जो होता है, रिपेंटेंस जो होती है, ये गुनाह गुनाह है और तौबा तौबा है, और गुनाह किसी भी मजहब में गुनाह ही है. और इसके बाद क्या हुआ कि जो इजिप्ट जो थे, दे यूज टू वर्शिप आइडल्स, जैसे कि मैंने अपने लास्ट वाले में मेंशन किया था कि जुलेखा ने अपने एक बुत की आंखों पर पट्टी बांध दी कि मैं इससे बचकर गुनाह करूं, लेकिन यूसुफ अलैहिस्सलाम ने कहा यू कैन हाइड योर सिन फ्रॉम योर लॉर्ड, तुम अपने खुदा से तो ये अपना गुनाह छुपा सकती हो कि तुमने इसको ब्लाइंड फोल्डेड इस आइडल को कर दिया है, लेकिन मेरा खुदा जो है वो मुझे देख रहा है. सुभान अल्लाह. इसके बाद हम आज का अपना जो दरसे कुरान है, ये मैंने आपको सारी ब्रीफली स्टोरी मेंशन कर दी है. हम आज का जो दरसे कुरान है वो हम शुरू कर रहे हैं रकू नंबर 13 से. वकौल निस्वतुन फिल मदीनति इमरातुल अजीजी तुराविदु फताहा अन नफसिही. And the women in the city said, "The minister's wife, like Zulayha, has been soliciting her slave. Her heart is struck with love, and we see her in evident error." Okay. फिर उसके बाद जो रूमर्स तो थे, सेडक्शन के सून स्प्रेड होना शुरू हो गए कि जो सम प्रमिनेंट वीमेन ऑफ द सिटी थी, उन्होंने जब ये बात सुनी कि जुलेहा जो हैं उन्होंने इस तरीके से शी ट्राइड सेड्यूस्ड हर स्लेव, कि उन्होंने ऐसे अपने गुलाम को अपनी तरफ सेड्यूस्ड अटेम्प्ट करने की कोशिश की है. तो इस रूमर को सुनने के बाद ऑब्वियसली जुलेहा शी वॉज अ नॉमिनेटेड वीमेन एज वेल, कि उसका एक मुकाम था, गवर्नर की वाइफ थी, और उसने अपने इस गुनाह को छुपाने के लिए उसने क्या किया कि उसने अपनी सारी जो फ्रेंड्स थी उनको अपने घर में इनवाइट किया. सो आई एम गोइंग टू रीड द वर्स नंबर 31. فَلَمَّا سَمِعْتَ بِمَكْرِهِنَّ أَرْسَلْتَ إِلَيْهِنَّ وَأَعْتَدَتْ لَهُنَّ مُتَّكَأً. यहाँ से मैं पढ़ रही हूँ आयते मुबारिका 31 का तर्जुमा. तो जब सुना जुलेखा ने उनका खुफिया चर्चा जो उन्हें पैगाम दावत के लिए भेजा और उनके लिए मसनदें तैयार की और हर एक को उनके हाथों में छुरियां पकड़ा दी, और फिर यूसुफ अलैहिस्सलाम को कहा कि तुम आओ इन औरतों की तरफ और निकलो तुम अपने पर्दे से. और जब उन्होंने यूसुफ अलैहिस्सलाम को देखा और उसकी तारीफ करने लगी और उन्होंने अपने हाथों को काट लिया और उन्होंने कहा खुदा वल्लाही ये तो कोई बशर नहीं, इन हादा इल्ला मलकुन करीम, ये तो कोई इज्जत वाला फरिश्ता ही है. आफ्टर हेयरिंग देयर गॉसिप्स शी सेंट फॉर देम अप एंड प्रिपेयर्ड सम मील फॉर देम एट अ बैंक्वेट. हजरत जो जुलेखा थी उसने अपनी फ्रेंड्स को पैगाम भेजा कि उनके उनके लिए उनके घर में दावत है. एंड शी गेव ईच ऑफ देम ए नाइफ एंड शी सेड कम फोर्थ जोसेफ बिफोर देम. सो व्हेन दे सॉ हिम दे वर सो कैरिड अवे इन एडमिरेशन दैट दे कट देयर हैंड्स अननोइंगली एंड दे सेड अल्लाह फॉरबिड दिस इज नो ह्यूमन दिस इज नो अदर देन अ नोबल एंजल. कि ये तो हमें कोई फरिश्ता दिखाई दे रहा है. कि हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम ही वाज सो ब्यूटीफुल. इन दिस अबव वर्सेस अल्लाह ऑलमाइटी
जो है उन्होंने मेंशन किया है, द रूमर्स एंड द रिएक्शंस विच द वीमेन ऑफ द हाई सोसाइटी इन इजिप्ट शाउड अगेंस्ट द वाइफ ऑफ द मिनिस्टर, दे डिमीन्ड हर एंड कंसीडर इट एट अ डिसग्रेस दैट शी फेल इन लव विद हर ओन स्लेव. और जब उन्होंने कहा कि ये तो जुलैहा जो है अपने ओन स्लेव जो है उसके उसके मोहब्बत में गिरफ्तार है, दैट वॉज नॉट द नॉर्म्स ऑफ देयर क्लास, सो दे सेड सी हर इन एविडेंट एरर. So when Zulaiha heard of their accusations as they denounced and condemned her action, which was a disgrace for the dignity of their society as well, when she heard of the talk, she wanted to show them that this was a slave of a different personality, because Hazrat Yusuf alayhi salam, he was so beautiful. He was so good behaved, he was so well mannered and was not like other slaves. Ki wo kisi dusre gulam ki tarah nahi the, wo thode different the. And that they knew about or had with them. She invited them to all her house at dinner and prepared a huge feast. With the feast, she also had provided each of them with dessert, which could only be eaten by cutting them with knives. So she gave each of them a knife to help them to cut it. She had already prepared Joseph for that occasion with a magnificent suit which only can attract his great gracefulness. Joseph was at that time in his bursting youth, and she asked him to come up to them, and so he did. So when they saw him, when all the ladies, they saw him, they were so carried away in admiration. When they saw him, they found him exalted, and they stood up in a wonder. They never thought of a human or so handsome. कि उन्होंने जब औरतों ने जुलैखा ने क्या किया कि उनके हाथों में एक ऐसी डिजर्ट, एक ऐसी मीठी चीज पकड़ाई कि जो सिर्फ कट हो सकती थी नाइफ से, और उसने उन सबके हाथों में नाइफ दे दी और उसने कहा आओ यूसुफ. और हजरत यूसुफ अलैहि सलातो वस्सलाम जब उनके करीब से गुजरे, ही वॉज एट द एज ऑफ हिज बर्थ बर्स्टिंग यूथ, कि वो नौजवानी के उस एज में थे कि जहां से नौजवान होना, जहां से ब्यूटी निकलना बिल्कुल पीक पे थी, आपका हुसन, आपकी खूबसूरती. ही वॉज एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी ब्यूटिफुल. और उनकी जो खूबसूरती है उसको रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी मेंशन किया है. In the hadith about the ascendance of the Prophet to the heavens, the Prophet Rasulullah sallallahu alaihi wasallam said, then I passed by Joseph and he was given half of the beauty. And other scholars said it means that Joseph was given half of the physical beauty of what Adam has been given, because Allah subhanahu wa ta'ala has created Adam by his hands and then breathed him into him the soul which he created for him. So he was extraordinary beauty and grace, and that is why when people enter paradise, they will enter it with Adam's height and handsomeness. Yani ki Hazrat Yusuf alayhi salatu salam ko bani noe Adam alayhi सलातो सलाम में जितना हुस्न अल्लाह ने आधा बनी नुए आदम इंसान को डिवाइड किया है, हजरत यूसुफ अलैहि सलातो सलाम को अल्लाह ने आधा हुसन दिया था. ही वॉज एक्सट्रीमली ब्यूटिफुल, एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी ब्यूटी थी आप में. और इसी चीज को, इसी ब्यूटी को जुलैहा ने अट्रैक्ट किया था. और हजरत यूसुफ अलैहि सलातो सलाम के बारे में अदर स्कॉलर्स कहते हैं, मोस्ट ऑफ द टाइम Yusuf alayhi salatu salam covered his face so that people could not see him. के हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम मोस्टली अपने चेहरे को कवर किया करते थे, क्योंकि उनका उनका चेहरा बहुत ही ज्यादा खूबसूरत था. दैट्स वाई द वीमेन्स देयर हैंड्स एंड स्टूड इन ओ बिकॉज ही डिड नॉट कवर हिज फेस, कि उन्होंने अपने चेहरे को कवर नहीं किया था. और जो मिस्र की, इजिप्ट की जो औरतें थीं जो जुलैहा के कहने पे आई थीं, तो उन्होंने अपने हाथों को यूसुफ अलैहिस्सलाम के हुस्न की जमाल ना लाते हुए उन्होंने काट लिया. उसके बाद क्या हुआ कि फिर उसके बाद जुलैहा ने कहा कि शी सेड दिस इज ही फॉर होम यू ब्लेम्ड मी,
इसीलिए तुम लोगों ने अब इसकी खूबसूरती को देखकर अपने हाथों को काट लिया है. दैट्स वाई मैं इसको, इसकी ब्यूटी ने मुझे अट्रैक्ट किया है और इसीलिए इसी की वजह से तुम मुझे ब्लेम्ड कर रहे हो. शी सेड दिस इज ही फॉर होम यू ब्लेम्ड मी फॉर मेंटेनिंग हिज चेस्टिटी एंड सेड आई ऑलरेडी सोलिसिटेड हिम बट ही रेजिस्टेड एंड सेफ गॉड himself until now. However, unless he does what I ordered him, he shall be imprisoned and be one of the object. के अब ये आयत मुबारका 32 की तरफ चलते हैं. आयत मुबारका 32 का तर्जमा, قالت فذلك الذي لمتنني فيه ولقد راودته عن نفسه فاستعصم ولئن لم يفعل ما امره. के अब इस आयत मुबारका में अल्लाह सुभान व तआला फरमा रहे हैं कि देन Zulayha said that's the one you blamed me for, I tried to seduce him but he held back. Or however, if he does not do as I tell him now, he will go to prison and be disgraced. के हज़रत यूसुफ़ अलैहि सलातो वस्सलाम के बारे में ज़ुलैहा ने कहा कि इनकी ब्यूटी को देखकर मैं बहुत ज़्यादा अट्रैक्ट हो गई थी और मैंने ही इनको सीड्यूस करने की कोशिश की थी. अगर ये मेरी तरफ नहीं माइल होते तो इनको यकीनन मैं इनको कैद में डाल दूंगी, जहाँ पे इनको डिसग्रेस्ड, जहाँ पे इनको जिल्लत के साथ रहना पड़े. बिकॉज हज़रत यूसुफ़ अलैहि सलातो वस्सलाम ही यूज़ टू स्टे एट द पैलेस, द सेम पैलेस, वो एक ही जगह पर रहा करते थे और उनका लाइफस्टाइल बहुत लग्जीरियस था. बहुत अल्लाह ने उनको बेहतरीन जिंदगी अता की हुई थी और ज़ुलैखा ने कहा कि अगर ये मेरी तरफ माइल नहीं होते तो इनकी सजा ये है कि मैं इनको या तो कैद में डाल दूं के और इनको जिल्लत वाली जिंदगी गुजारनी पड़े, जहां पे इनको बेहतरीन खाने भी नहीं मिले, जहां पे इनको बेहतरीन सोने के लिए अच्छा बेड नहीं मिले, अच्छा बिस्तर नहीं मिले, और इनको सारी आसाइशात वाली जब जिंदगी नहीं मिलेंगी तो इनको एहसास होगा कि इन्होंने मेरी तरफ माइल नहीं हुए. Now the other woman exhorted him to listen and obey what his mistress desired for him. और फिर मिस्र की बाकी औरतों ने भी हज़रत यूसुफ अलैहि सलातो वस्सलाम से कहा कि आपको ज़ुलैहा की तरफ माइल हो जाना चाहिए, जो ये चाहती है ये आपकी, शी इज़ योर मास्टर, आपको चाहिए कि आप इनका कहना माने. हज़रत यूसुफ अलैहि सलातो वस्सलाम ही वॉज कीप रिजेक्टेड, ही वॉज इन नो मूड टू डू दैट एंड रिजेक्टेड इट आउट राइट एंड प्रेड टू अल्लाह द लॉर्ड ऑफ द वर्ल्ड, माई लॉर्ड आई प्रीफर इम्प्रिजनमेंट टू दैट विच दे इन्वाइट मी, इफ यू डू नॉट टर्न देयर प्लॉट अवे फ्रॉम मी I may be caught in their snares and become one of the ignorant. के अल्लाह अगर आप, मैं इनकी बातों में आ गया तो ऐसा ना हो जाओ. वअकुम मिनल जाहिलीन, ये 33 आयत मुबारका की ट्रांसलेशन है कि हज़रत यूसुफ अलैहि सलातो वस्सलाम ने कहा था कि ऐ मेरे रब, मुझे कैद खाना ज्यादा पसंद है जिससे ये मुझे बुलाती है, और अगर तू नहीं फेरेगा मुझे इसके मकर से तो मैं फंस जाऊंगा इसके जाल में और मैं हो जाऊंगा नादानों में से. फस्तजाब लहू, तो अल्लाह ने की दुआ को मुस्तजाब फरमाया. दिस इज द ट्रांसलेशन ऑफ वर्स 34 एंड 35. और अल्लाह ने फेर दिया उनसे उनका मकर, बेशक अल्लाह सुनने वाला भी और जानने वाला भी है. और फिर जाहिर कर दी उन पर वही निशानियां जो देख चुके थे और बता दिया कि जरूर लयस जुन्नहु हत्ताहीन, के वो कैद खाने वालों में से होंगे. आई एम गोइंग टू रीड द ट्रांसलेशन फ्रॉम द वर्स 33 टू अप टू 35. My Lord, said Yusuf, I prefer prison to what they tell me to do. If you hadn't deflected their cunning scheme from me, I would have yielded to them and acted unwisely. His Lord accepted his prayers. Allah ne Hazrat Yusuf alaihi salatu wasalam ki dua ko qabool farmaya and deflected their scheme away from him. Aur Allah ne unke sare makar ko nakam kar diya, unki sari planning jo thi Zulaiha aur uski sathiyon ki usko nakam kar diya. He is the listener and the knower. And so even after seeing the evidence, they thought it is right to imprison him for a short time. तो उन्होंने, तो फिर इसके बाद हज़रत यूसुफ अलैहि सलातो वस्सलाम को प्रिजन कर दिया गया था. ये हज़रत यूसुफ अलैहि सलातो वस्सलाम ने अल्लाह से दुआ की थी और अल्लाह से मदद मांगी थी कि मैं इससे पहले के गुनाह की तरफ ये मुझे माइल कर लें, ऐ मेरे रब्बे ताला, मैं इससे बेहतर है कि मैं कैद खाने को जाने को तरजीह देता हूँ. देखिए सुभान अल्लाह, इस आयत मुबारका से और इस स्टोरी से क्या पता चलता है कि हज़रत यूसुफ अलैहि सलातो वस्सलाम एट द एज ऑफ हिज बर्स्टिंग यूथ, उन्होंने अपने नफ्स को किस तरह हिफाजत की थी,
अपने नफ्स को किस तरह टेम्प्ट होने से बचा लिया था, अपने ख्वाहिशात को किस तरीके से अल्लाह के आगे झुका दिया था कि वो नबी थे और नबी पैगंबर के बेटे थे, नबी पैगंबर के ग्रैंडसन थे, और हमारा ईमान है कि तमाम अंबिया कराम मासूम इनोसेंट होते हैं, गुनाहों से पाक होते हैं, वो कभी भी दे डजंट कमिटेड सिन जो अंबिया कराम होते हैं। तो अल्लाह ने किस तरीके से हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम की दुआ को कबूल फरमाया और उनको और उन्होंने जेल में खुद को रहना इम्प्रिजन ही लाइट फॉर हिमसेल्फ और अल्लाह ने उनकी इस दुआ को कबूल फरमाया। नाउ कम टू द वर्स नंबर सुम्मा बदा लहुम मिन बादी, आयते मुबारका 31 का तर्जुमा, देन इट अकर्ड टू देम आफ्टर दे हैड सीन द साइंस दैट दे शुड इम्प्रिजन हिम फॉर अ टाइम एंड थ्री एंटर्ड इन टू द प्रिजन विद हिम टू यूथ, कि हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को बाद में कैद कर दिया गया कि हे इन दीज अबव मेंशन्ड वर्स अल्लाह द ऑलमाइटी हैज़ मेंशन्ड द मिनिस्टर द अजीज एंड हिज वाइफ दैट दे केम टू देयर कंक्लूजन आफ्टर जोसेफ वाज प्रोवन इनोसेंट दैट ही शुड बी इम्प्रिजन फॉर अ वाइल्ड। यानी कि जब अजीज मिस्र ने भी देखा कि उनकी जो वाइफ के रूमर्स हैं वो सारे इजिप्ट शहर में हैं और जो यूसुफ अलैहिस्सलाम हैं वो तो इनोसेंट हैं, तो उन्होंने डिसाइड किया और जुलेखा ने कहा कि बेहतर है कि तुम इसको थोड़ी देर के लिए जेल में डाल दो ताकि लोगों को मेरी सच्चाई पता चल जाए कि मैं बेकसूर हूँ और नाऊज़ु बिल्ला जो यूसुफ हैं यही सज़ा के हकदार हैं। हालांकि ये बिल्कुल दैट वॉज टोटली रॉन्ग्ड और ये गलत था, और फिर उन्होंने इस ये डिसाइड किया और हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को प्रिजन कर दिया दैट ही शुड बी प्रिजन फॉर अ वाइल सो पीपल कुड नॉट स्प्रेड मोर मिसचीफ एंड रूमर्स एंड शी आल्सो कुड बी अवे फ्रॉम हिम, दे वांटेड टू शो दैट जोसेफ एक्चुअली ट्राइड टू सीड्यूस हर एंड सो ही वाज इम्प्रिजन एंड दे इम्प्रिजन हिम अनजस्टली, हाउएवर इन फैक्ट दैट वाज समथिंग डिक्रीज्ड By Allah, he wanted to protect him from the evils, and that was the best place for protection. और इसमें अल्लाह की मसलहत भी थी हजरत यूसुफ अलैहि सलातो वसलाम को जेल में डालने की, क्योंकि अल्लाह खुद चाहता था कि यूसुफ अलैहि सलातो वसलाम उस बुराई से बच जाएं और आप जो है अल्लाह आपको एक बेहतर अंदाज में एट द बेस्ट प्लेस फॉर प्रोटेक्शन आपको अल्लाह प्रोटेक्ट कर सकता था। नाउ कम टू द वर्स नंबर 36 का हम ट्रांसलेशन पढ़ते हैं कि 36 की ट्रांसलेशन में वदखल माअहु सिजनु फतायान क़ाला अहदुहुमा, टू यंग मैन एंटर द प्रिजन विद हिम, वन आस्क्ड हिम आई हैड अ ड्रीम आई वॉज प्रेसिंग ग्रेप्स, द अदर सेड आई हैड अ ड्रीम आई वॉज कैरिंग अ बास्केट ऑफ ब्रेड ऑन माई हेड एंड बर्ड्स वर ईटिंग फ्रॉम इट, के हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को जब जेल में डाला गया तो उनके साथ दो और भी थे जो प्रिजनर्स थे, वो भी उनके साथ जेल में आए थे, एक दो यंग लड़के थे वो भी उनके साथ जो थे वो जेल में आए थे, एंड दे एंटर्ड इन टू द प्रिजन विद हिम टू यूथ, इट इज सेड दैट वन ऑफ देम वॉज द कप बेर फॉर द किंग एंड हिज नेम वॉज बनवा, कि उनमें से एक जो था वो किंग का कप बेर यानी कि उसको ड्रिंक्स देने वाला था और वो बादशाह को ड्रिंक्स देने वाला था और वो भी किसी गुनाह की वजह से, किसी नाफरमानी की वजह से प्रिजेंट हो गया था, एंड द अदर मैन वॉज द बेकर एंड हिज नेम वॉज मिजलफ, both were accused of committing offenses and so they were imprisoned, aur un dono ne koi nafarmani ki thi apne badshah ki to unko bhi hazrat yusuf alaihi salatu salam ke sath they had to stay at the same prison aur unko imprisoned kar diya gaya tha, when they met joseph in the prison they were impressed by his manners and righteousness, by his actions, by his deeds, by his prayers, they both had dream and both wanted the interpretation, aur hazrat yusuf alaihi salatu salam यानी हुआ इन द जेल, वो जब प्रिजन में थे तो उनकी नमाजें और उनके एक बेहतरीन इबादत का अमल, उनका बिहेवियर और उनकी गुड डीड्स जो थी और उनकी इबादत ने इतना बाकी के जो कैदी लोग थे उनको इतना अट्रैक्ट किया था कि उनमें दो कैदी ऐसे थे कि उनको एक अजीब सा ख्वाब आया और उन्होंने कहा कि यूसुफ अलैहिस्सलाम जो हैं हमें ये इलम वाले मालूम होते हैं और हम इनसे अपने ख्वाब की ताबीर पूछते हैं, सो द बोथ वांटेड द इंटरप्रिटेशन, इसके बाद जो था एक ने ख्वाब में क्या देखा था, the one said I had a dream I was pressing grapes,
एक ने ख्वाब में ये देखा कि वो सेब, वो जो ग्रेप्स हैं उसको निचोड़ रहा है, यानी कि जो ग्रेप्स हैं, अंगूर हैं, उनका रस निचोड़ के वो अपने बादशाह को पिला रहा है। और जो दूसरा है उसने ख्वाब में देखा कि मैंने अपने सर के ऊपर कोई बास्केट के अंदर रोटियां उठाई हुई हैं और उन रोटियों को परिंदे खा रहे हैं, ठीक है। और ये अकॉर्डिंग टू कुरान ये उन्होंने ख्वाब देखा था। इन नरा का मिनल मुहसिनीन, और आप हमें इस ख्वाब की ताबीर बता दीजिए। इन्ना नराका मिनल मुहसिनीन, बेशक हम आपको नेकोकार देख रहे हैं। बिकॉज हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ही यूज्ड टू डू प्रेड ऑल द टाइम, और आपका जो बिहेवियर होता था बहुत वेल बिहेव्ड होते थे। तो इसके बाद हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने उनको इस कॉल अल्ला यातीकुमा तुआमुन तुरज़क़ानिही। नाउ कम टू द वर्स नंबर 37, आई एम गोइंग टू रीड द ट्रांसलेशन ऑफ द वर्स नंबर 37। Come to the verse number 37, जहां से शुरू हो रही है। He said, I will tell you the meanings before your next meal arrives. It's one of the things my Lord has taught me. I have kept away from the religion of people who don't believe in Allah and who deny the hereafter. कि उन्होंने कहा था, हज़रत यूसुफ अलैहि सलातो वस्सलाम ने उनसे कहा कि बेशक इससे कबल के आए तुम्हारे पास दोनों ताबीरें मुझे मेरे अल्लाह ने सिखाई हैं, वो बातें कि मैं इस कौम छोड़ दें के दीन उस कौम का जो ईमान अल्लाह पर नहीं लाते और जो आखरत से मुनकिर हैं, और मैं अपने वत्तबअत मिल्लत इब्राहीम अबाई इब्राहीम, आयत मुबारक 38 का तर्जुमा, और मैंने पैरवी की अपने दादा इब्राहीम की और इसहाक की और याकूब की, और हमें नहीं जेबा कि हम शरीक करें अल्लाह के साथ किसी चीज को। ज़ालिका मिन फ़ज़लिल्लाहि अलैना, बेशक ये अल्लाह का हमारे ऊपर फजल है और लोगों पर भी फजल है। वलाकिन अक्सर अन्नासि ला यशकुरून, और बहुत से लोग शुक्रगुजारी नहीं करते। या साहिबा ये सिजनी अरबाब मुतफर्रिकून खैरुन अमिल्लाहुल वाहिदुल कहार, क्या मेरे दो ऐ मेरे कैद के दोनों साथियों, क्या तुम दूसरे खुदा को बेहतर जानते हो या अल्लाह वाहिद कहार को बेहतर जानते हो। फिर हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने बिफोर ही इंटरप्रेटेड उनको बताते उनके ख्वाब की तबीर, हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने उनको दीन की तबलीग की कि क्या तुम अल्लाह की इबादत में नहीं आते जो वाहदहू ला शरीक है, जो मेरा रब है, इब्राहिम का रब है, और जो मेरे अबाओ अजदाद का रब है, और हमें और मेरा रब तो वो है कि आई फॉलो इंस्टेड द रिलीजन ऑफ माई फोर फादर्स इब्राहिम इसहाक एंड याकूब, एंड द एसोसिएशन ऑफ एनीथिंग विद अल्लाह इज नॉट फॉर अस, दैट इज वन ऑफ अल्लाह फेवर्स टू अस एंड टू पीपल जनरली, बट मोस्ट पीपल्स आर अनग्रेटफुल। कि तुम्हें चाहिए कि तुम अल्लाह की शुक्र गुजारी के साथ उस अल्लाह पर ईमान लेकर आओ कि जो वाहदहु ला शरीक है और वो खुदा है इब्राहिम का, इसहाक का और याकूब का। फिर इसके बाद हजरत दे बोथ टोल्ड देयर ड्रीम्स टू जोसेफ एंड आस्क हिम फॉर एन इंटरप्रिटेशन एंड सेड टू हिम वी सी यू आर इन राइटियस। तो फिर इसके बाद हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने उनको उनकी ख्वाब की तबीर बताई थी। सम स्कॉलर सेड दैट वाज इट मीन इट वाज द वेदर ड्रीम्स यू मे हैव आई कैन इंटरप्रेट Prepped them before they could happen and it will come true. Others said it is mean ke unhone jo khane ki baat ki thi, that I can even inform you of your meal before it comes to you. Even hazrat ye jo taqul तोईरु मिनहु, इससे ये जो मतलब कि खाने की बात आ रही है, हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने उनसे कहा था इससे मुराद ये भी है कि मैं तो तुम्हें ये भी बता सकता हूँ कि तुम्हारा खाना क्या आएगा। यानी कि इसी तरीके से हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की भी अल्लाह ने कुरान में बात की हुई है, जो कि हम पढ़ चुके हैं सूरत आले इमरान में। मैंने अपने दरसे कुरान में बताया था, वअनब्बिउकुम बिमा तअकुलून वमा तद्दखिरून फी बुयूतिकुम, कि अल्लाह ने अंबियाए कराम को इल्मे गैब अनसीन नॉलेज, हिडन नॉलेज, गैब का इलम अल्लाह ने, जैसे अल्लाह के पास इलम है, अल्लाह ने उसमें से इल्मे लादुन्नी अपने अंबिजाए कराम को अता किया हुआ है। एट द सेम वही हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ने जब अपने कौम से कहा था एंड आई इन्फॉर्म यू ऑफ व्हाट यू ईट एंड ऑफ व्हाट यू स्टोर अप इन योर हाउसेस, कि आप अपने घरों में क्या छुपा के आए हैं, ये हम लोग पिछले दरसे कुरान में सूरह आले इमरान में पढ़ चुके हैं कि जोसेफ टोल्ड देम दैट इज
what Allah had taught me, because I believe in Him and I do not associate any partner with Him, and I follow the way of my noble father Jacob, Isaac and Ibrahim alayhi salatu salam. Ke yahi same jo Hazrat Yusuf alayhi salatu salam ne unse kaha tha ki main to tumhe ye bhi bata sakta hu jo bhi tumhara khana aayega. Isi tarah Hazrat Isa alayhi salatu salam ne bhi apni qaum se kaha tha ki tum meri walida Maryam alayhi salatu salam ko sachcha jano. Even mujhe Allah ne ghaib ki khabrein banakar batakar nabi bheja hai, aur main tumhe ye bhi bata ke aa sakta hu jo tum apne gharon se kha ke aaye ho aur jo tum store up karke aaye ho. Subhanallah, ye fark hota hai anbiya-e karam mein aur ek aam aadmi mein, ek aam insaan mein, ke hame even ye nahi pata ke what will be happen the next second. Hame nahi pata ke kya hoga agle second mein, kal kya hoga. Nobody's sure, only Allah knows. And the prophets, they used to know with the power and with the permission of Allah subhanahu wa taala. Wo Allah ki ijazat se aur Allah ke diye gaye ilm mein se jante the. और उसके बाद हज़रत यूसुफ अलैहि सलातो वस्सलाम ने उनको तबलीग की थी कि अल्लाह ओ माय फेलो प्रिजनर्स, आर मैनी डिफरेंट लॉर्ड्स बेटर, और अल्लाह क्या बहुत से खुदा अल्लाह से बेहतर है. द वन द इरेसिस्टिबो, क्या बहुत से और खुदा हैं कि जो जिनको तुम अल्लाह के साथ एसोसिएट कर सकते हो. इरेसिस्टिबो, what you are worshipping other than him are only names which you have made up, you and your father, for which Allah has sent down no authority. Most surely he commanded the commands for is for none but Allah, and he had commanded that you shall not worship any other than him. This is the true religion. Kaun sa true religion tha? Ibrahim alayhi salatu salam ka, ki Ibrahim, he was at the din Hanafi, aur unka true religion tha ki that there is no worthy of worship except Allah subhanahu wa ta'ala, and wo shirk nahi karte the. Aur phir iske baad Hazrat Yusuf alayhi salatu wassalam ne unko unke khwab ki tabir batayi thi. Come to the verse number 41. Ya sahiba yasijni amma ahadukuma fayaski rabbahu khamra. My fellow inmates, one of you will serve wine to his master once more. के हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम ने पहले वाला जो एक जो था जिसने देखा था कि वो ग्रेप्स का जूस निचोड़ के अपने बादशाह को पिला रहा है, तो उसको हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम ने उसके ख्वाब का मीनिंग बताया और इंटरप्रेट किया था कि माय फेलो इनमेट्स, वन ऑफ यू विल सर्व वाइन टू हिज मास्टर वंस मोर, सैडली द अदर वन विल बी crucified. और जो दूसरा होगा जिसने ख्वाब में देखा था कि मेरे that I had a basket on my head and the birds are they are eating the breads, और फिर उसको आपने इंटरप्रेट किया था उसके ख्वाब को that the other one will be crucified, कि उसको जो है जो दूसरे वाला है कि सूली पर चढ़ा दिया जाएगा, यानी कि उसको उसका सर काट दिया जाएगा और परिंदे उसका सर खाएंगे. वकुदियल अमरुल लजी फीही तस्तफियान, और ये उस सवाल का जवाब है जो तुम मुझसे पूछ रहे हो. देन यूसुफ अलैहि सलातो वस्सलाम ने ये उनको उनके ख्वाब की ताबीर बताई थी. इसके बाद क्या हुआ, जब यूसुफ अलैहिस्सलातु قال للذي ظن انه ناج منهما اذكرني عند ربك فانساه الشيطان ذكر ربه فلبس في السجن بضع سنين. آیت مبارکہ 42 سے ٹرانسلیشن پڑھتے ہیں. Then Yusuf asked the one who he knew would be spared, mention me to your master, کہ تم نے اپنے آقا کے پاس جب تم یہاں سے آزاد ہو کر جاؤ گے, then mention me to your master, تم نے اس کا ذکر اپنے بادشاہ سے ضرور کرنا ہے. However, Satan made him forget to remind his master, and so Yusuf جو تھے ان کو he had to stay in the prison for several years, کہ حضرت یوسف علیہ السلام کو اس جیل میں کئی سال رہنا پڑا تھا. حضرت یوسف علیہ السلام نے جس کو یہ خواب کی تعبیر بتائی تھی کہ تم اپنے بادشاہ کے پاس آزاد ہو کر چلے جاؤ گے, تم ایسا کرنا, میرے اس خواب کی تعبیر کو جب تم بادشاہ کے پاس پہنچو گے تو اس سے ضرور مینشن کرنا.
और लेकिन क्या हुआ था कि उसके बाद जो था शैतान, वो जब फ्री होके चला गया वो जो था कैदी, तो वो जाकर अपने बादशाह की खिदमत में लग गया और वो भूल गया था जो उसको हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने बताया था. सो ही रिमेन्ड इन प्रिजन फॉर सेवरल और मोर ईयर्स. हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम जो थे वो कई साल इसके बाद जेल में रहे थे. मोस्टली स्कॉलर्स कहते हैं कि आपको करीबन 7 से 10 साल, बिटवीन 1 to 9 सेवरल ईयर्स से मुराद ये है बिद अरसिनीन, कि आपको चंद साल जेल में गुजारने पड़े थे. कैन यू इमेजिन कि सिर्फ अपने आप को गुनाह से बचाने के लिए, अपने नफ्स को गुनाह की तरफ मतवज्जो नहीं करने के लिए, बगैर विदाउट एनी कमिटेड सिन हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम ही हैड टू स्टे इम्प्रिजेंट, कि उनको जेल के अंदर रहना पड़ा था, उनको इम्प्रिजन होना पड़ा था बगैर किसी गुनाह के. कि अल्लाह ने अंबियाए कराम में सबर की कैसी, उनके अंदर सबर को कितना भर दिया था. और अंबियाए कराम हमेशा हमें सबर की तलकीन करते हैं और ना सिर्फ हमें अपनी जुबान से कहते हैं बल्कि दे ऑल्सो, अगर हम जब उनकी स्टोरीज को पढ़ते हैं तो हमें पता चलता है कि वो वाकई ही ऑल द टेस्ट, जितने ट्रायल्स होते थे उनके टेस्ट होते थे, अल्लाह की तरफ से आजमाइशी होती थी, वो कितने सबर वाले होते थे और उन्होंने कभी अल्लाह से शिकवा नहीं किया था. और हम लोग कितने नाशुक्रे होते हैं, हम लोगों ने कभी इस चीज को समझने की कोशिश नहीं की है कि हम लोग इतने नाशुक्रे कर जाते हैं. हम लोग के पास ढेरों खाने होते हैं, एक पसंद का एक भी नहीं बनता, हम नाशुक्री करते हैं. माँ बाप मौजूद होते हैं, उनकी शफकत होती है, हम उनकी नाफरमानी करते हैं अपने माँ बाप की, हम नाशुक्री कर जाते हैं. अल्लाह हमें दिन रात ढेरों ब्लेसिंग्स और ढेरों फेवर्स कर रहा है, इतने ही इनामात अता कर रहा है. वी आर कीप फॉरगेटिंग अल्लाह सुब्हानहू व तआला'स ब्लेसिंग्स, हम हमेशा भूलते रहते हैं अल्लाह के इनामात को, अल्लाह की फेवर्स को, और हम अल्लाह की नाफरमानियों में इतने बढ़ जाते हैं कि हम उसके इनामात को भूल जाते हैं. और फिर समटाइम्स हमारे, हम बेनमाजी हैं, हम इतने गुनाह करते हैं, और जब अपने गुनाहों की वजह से हम पकड़ में आ जाते हैं, हमारी हमें कोई सजा मिलती है, तो हम इतनी नाशुक्री करते हैं और हम फौरन से अल्लाह से कंप्लेंस करना शुरू कर देते हैं, हमारे शिकवे शिकायतों के अंबार लग जाते हैं. अल्लाह, क्या तुम्हें मैं ही मिला था इस काम के लिए? कि नाउज़ुबिल्लाह हम मायूसी और अपॉइंटनेस के उस मुकाम पर पहुंच जाते हैं कि हम अपने अल्लाह से ढेरों शिकवे और शिकायत करते हैं. और हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को देखिए, व्हेन ही वाज इन द डेप्थ ऑफ the dark well, he didn't complain to Allah subhanahu wa ta'ala, and when he was in the prison he did not complain to Allah subhanahu wa ta'ala, unhone Allah se jail mein bhi koi shikayat nahi kiya. So from this there we need to get a lesson, hame zarurat hai ki hum bhi apni zindagi Allah आसाइशों वाली शुक्र अदा कीजिए. कोई मुश्किल परेशानी आ गई है, सब्र कीजिए, कि मुश्किलात और परेशानियों में सब्र करना अल्लाह को पसंद है. और उसके अंबियाए कराम, दे यूज टू डू एंड दे यूज टू बी पेशेंस एट द टाइम ऑफ ट्रायल्स, कि वो हमेशा अपनी आजमाइशों में सब्र किया करते थे. इसके बाद वो जब चला गया और वो भूल गया, तो उसी वक्त में कितने साल हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को जेल में गुजारने पड़े थे. इसीलिए मैं आज आपसे ये कहती चलूं कि आप लोग सब्र करना सीखिए. जितनी भी माएं ये सुन रही हैं, प्लीज अपनी बेटियों को, अपनी औलादों को सब्र करना सिखाइए. सब्र जिंदगी में बहुत कामयाब करता है. सब्र का अल्लाह ने बहुत मीठा फल रखा हुआ है. अब जिंदगी में कभी भी इमोशनल होकर जल्दी से फैसले मत कीजिए. आप जितने भी, टू ऑल द यंग मैरिड वीमेंस जितने भी हैं, जिनकी जनरली जो मैरिड कपल्स हैं, उनसे मेरा ये पैगाम है कि कभी भी जल्दबाजी में आकर या इमोशनल होकर या बेसब्री से कभी भी कोई भी बड़ा फैसला मत कीजिए, बल्कि सब्र कीजिए. अल्लाह ने सब्र के बड़े अजर रखे हैं. अल्लाह की रहमतों से कभी ना उम्मीद नहीं हो. और अपनी बेटियों को, अपनी बहुओं को तलकीन कीजिए सबर की, कि सबर में अल्लाह ने बहुत से इनामात रखे हैं और इसमें सकून भी रखा हुआ है. नाउ कम टू द वर्स नंबर 43. अब मैं 43 वर्स का ट्रांसलेशन
पढ़ने लगी हूँ। वकौल मलिकु इन्नी अरा सब बकौरातिन, और कहा बादशाह ने मैंने ख्वाब में देखी हैं सात गायें फरबा कि इन्हें सात दुबली गायें खा रही हैं और सात बालें हरी देखी हैं और सात सूखी देखी हैं। तो ऐ मेरे दरबार वालों, मुझे इस मेरे ख्वाब की ताबीर चाहिए अगर तुम बता सकते हो। तो उसके ख्वाब उसके दरबारियों ने कहा कि हम इस ख्वाब की तावील नहीं बता सकते और बेशक इसकी ताबीर जो है वो परेशानी, यानी कि जो आलम थे स्कॉलर्स थे उन्होंने कहा कि हम इसकी ताबीर बताने से कासिर हैं। फिर हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को आफ्टर मैनी मैनी इयर्स इन प्रेजेंट, फिर उसी दौर में जो द किंग ऑफ द इजिप्ट जो था उसको ख्वाब आया और उसने ये ख्वाब देखा। द किंग सेड आई हैड अ ड्रीम ऑफ सेवन फैट काउज बीइंग ईटन बाय सेवन लीन वंस एंड सेवन ऑफ ग्रीन एयर्स ऑफ ग्रेन्स एंड सेवन अदर आल विदर्ड, के कुछ सात बालें ऐसी हैं जो कि खुश्क वाली हैं, उन्होंने ग्रीन वाली जो गंदम के दाने हैं उनको कवर्ड कर लिया है। Likewise, I saw seven green ears of corn and seven withered ones. So, chief, explain to me my dream if you can interpret it. They said these are just confused dream and we know nothing of the interpretation of dreams. Then said the one who had been released, who remembered after a long time. Now come, कि जैसे वो वहाँ पे उस बादशाह के पास वही लड़का था, वही नौजवान था जो कि हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के साथ जेल में रहा था, और उसने जब ये अपने बादशाह का ख्वाब सुना कि उसको कोई ताबीर नहीं बता सकता, तो उसने अपने बादशाह से कहा कि मैं तुम्हें बता सकता हूँ तुम्हारे ख्वाब की ताबीर, तुम्हें कौन बता सकता है। देन सडनली उसको याद आया कि मुझे तो जेल में उस शख्स ने ख्वाब की ताबीर बताई थी और वो बिल्कुल सच हुई थी, मैं आज़ाद हो गया था जेल से और आज मैं अपने बादशाह की फिर से गुलामी में हूँ, मैं इसकी खिदमत कर रहा हूँ, तो फिर आई विल इन्फॉर्म यू ऑफ इस इंटरप्रिटेशन, सो सेंड मी फोर्थ। तो उसने कहा कि आप मुझे भेज दीजिए कि मैं इस ख्वाब की ताबीर आपके पास लेकर आ सकूँ। इसके बाद नुकम टू द वर्स नंबर कालू अदवात अहलाम वमा नहनु बितावील अहलाम बिआलमीन वकौल लजी नजाहुमा वदकर बाद उम्मतिन, ये भी हम पढ़ चुके हैं। नुकम टू द वर्स नंबर 46, हम वर्स नंबर 46 से पढ़ रहे हैं। रिटर्निंग टू द प्रिजन ही सेड यूसुफ यू हु टेल्स अस द ट्रुथ एडवाइस अस कंसर्निंग सेवन फैट काउज बीन ईटन बाय सेवन लीन एंड सेवन ग्रीन एयर्स ऑफ ग्रेन्स एंड सेवन अदर ओल एंड सेवन others all withered so that I may go back to the people to inform them. फिर वो आया और उसने कहा कि यूसुफ अलैहिस्सलाम आप मुझे इस ख्वाब की ताबीर बता दीजिए। काल यूसुफा अय्युहस सिद्दीक अफ्तिना फी सबई, ये आयत मुबारका 46 का हम लोगों ने तर्जुमा पढ़ा है कि किस तरीके से वो जेल में जो कैदी था उसने आया था कि, और इस स्कॉलर्स कहते हैं कि जिस तरीके से कुरान में सूरह यूसुफ है सिमिलरली रिलेटेड है, इसी तरह बाइबल में भी इसको इसी तरीके से एक्सप्लेन किया गया है, यानी कि सूरह यूसुफ जो है ये बाइबल में भी है और वहाँ पे भी सेम ऐसे ही इसको जैसे कुरान में है इसी तरीके से इसको बाइबल में भी अल्लाह ने भेजा हुआ है हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम पर। And then Joseph told him the interpretation of the dream without any condition or delay from what Allah had taught him. He said that there will be 7 years of food, of good and healthy harvest, followed by 7 years of drought and famine. कि इसके बाद हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने ये उसको फिर ख्वाब की ताबीर बताई थी कि तुम्हारे ख्वाब की ताबीर ये है कि फरमाया قَالَ تَزْرَعُونَ سَبْعَ سِنِينَ, आयत मुबारका 47, 48 एंड 49 का ट्रांसलेशन है, फरमाया कि काश्त करोगे तुम सात बर्स मतवातर जो काटो और उसे बालों में रहने दो जो थोड़ा खा सको, फिर आएगा उसके बाद 7 साल का जमाना कि जो सख्त होगा और खा जाएंगे तुम लोग जो पहले तुमने जमा किया हुआ था, फिर उसके बाद 1 साल ऐसा आएगा आफ्टर द 7 years के उसमें बहुत सी बारिश आएगी और लोग उसमें से बहुत से फल फूल और अनाज उगा सकेंगे। ये हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने उनको इस ख्वाब की ताबीर बताई थी।
ठीक है, यहाँ तक हम लोगों ने पढ़ा है कि उसके बाद ये ख्वाब की ताबीर थी जो कि हज़रत यूसुफ अलैहि सलातो वस्सलाम ने उनको बताई थी, जो कि हम आयते मुबारका में पीछे पढ़ चुके हैं कि किस तरीके से हज़रत यूसुफ अलैहि सलातो वस्सलाम ने उनको 47 आयते मुबारका में है कि उनको ताबीर बताई थी कि बेशक एक ज़माना ऐसा आएगा, यूसुफ सेड फॉर 7 ईयर्स यू विल बी प्लांट क्रॉप्स एज नॉर्मल बट यू विल लीव व्हाट यू हैव हार्वेस्ट इन द एयर्स एक्सेप्ट फॉर ए स्मॉल अमाउंट दैट यू विल ईट, कि आपने 7 साल ऐसे आएंगे कि जिनमें बहुत ज़्यादा बारिशें होंगी, जो नेक्स्ट 7 ईयर्स आएंगे उनमें बहुत ज़्यादा बारिशें होंगी, बहुत ज़्यादा गंदम और अनाज होगा, और उसके जो बाद के 7 वाले साल हैं एंड अदर फॉलोइंग 7 ईयर्स होंगे उसमें एक बहुत बड़ा कहत आएगा, बारिश नहीं होगी, तो तुम्हें चाहिए जो पहले 7 साल हैं उनमें तुम इतना अनाज और गंदम सेव करके रखो कि वो जो कहत वाले फैमिन वाले जो बाद वाले 7 ईयर्स आएंगे तुम उनको उनमें उसको यूज कर सको। दिस विल बी फॉलोड बाय 7 ईयर्स ऑफ हार्डशिप ड्यूरिंग विच यू विल कंज्यूम ऑल बट अ लिटल ऑफ व्हाट यू हैव स्टोर्ड। आफ्टर दैट विल कम अ ईयर ऑफ रेन अ प्लेंटी इन विच पीपल विल प्रेस ग्रेप्स फॉर वाइन, के इसके बाद बहुत ज़्यादा 8वें साल में मतलब कि आफ्टर द 7 ईयर्स के उसके बाद एक ऐसा साल आएगा द 15 ईयर्स वो इतना खुश नुमा होगा। ये जब बादशाह को ये ताबीर पहुंचाई गई तो वो जो जब हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने उस कैदी को ये ताबीर बताई और वो अपने किंग जो था बादशाह उसका नाम था रैयान बिन वलीद। He came to Rayyan bin Walid and he explained him all the interpretation of the dream. के मुझे यूसुफ ने ये ख्वाब की ताबीर बताई है तो उस बादशाह ने कहा come to the verse number وقال الملك توني به فلما جاء الرسول قال ارجع الى ربك। तो ये आयत मुबारका है 50 का तर्जुमा जो कि मैं पढ़ रही हूँ। Bring him to me, said the king when the king's envoy came to him. Yusuf alayhi salatu salam told him, go back to your master and let him inquired about the women who cut their hands. My lord knows all about their cunning scheme. तो फिर जब बादशाह ने ये ताबीर सुनी कि इतना अच्छा मुझे इस ख्वाब की ताबीर मिली है तो बादशाह ने दिस इज अकॉर्डिंग टू कुरान, तो बादशाह ने कहा कि मेरे पास उस कैदी को लाया जाए यूसुफ को और मैं खुद उससे मिलना चाहता हूँ कि उसने मुझे इतनी अच्छी ख्वाब की ताबीर बताई है और इवन मुझे उस ख्वाब का सलूशन भी बता दिया कि इस ख्वाब के बारे में ये ख्वाब की ताबीर है तो आपको इस ख्वाब की परेशानी से बचने के लिए ये काम करना चाहिए। तो जब वो जो पूछने वाला था ख्वाब की ताबीर को वो जब यूसुफ अलैहि सलातो वस्सलाम के पास आया तो हज़रत यूसुफ अलैहि सलातो वस्सलाम को उसने कहा कि आपको मेरा बादशाह बुलाना चाह रहा है और मिलना चाह रहा है। तो फिर हज़रत यूसुफ अलैहि सलातो वस्सलाम ने उससे कहा कि आप जाके अपने बादशाह से पहले पूछिए कि उन औरतों के बारे में मुझे बताइए कि जिनके बारे में कहा जाता है कि उन्होंने अपने खातों को काट लिया था। और फिर बादशाह के पास जब गया तो बादशाह ने कहा कि वो कौन सी ऐसी औरतें थी जिन्होंने अपने हाथों को एक नौजवान के हुसन की वजह से काट लिया था। बिकॉज हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ही वांटेड टू प्रूव हिज इनोसेंस, वो अपनी मासूमियत को अब सारी दुनिया के आगे और बादशाह के आगे वो प्रूव करना चाहते थे कि वो बेगुनाह है। तो फिर हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने जब ये कहा तो قال ما خطبكن اذ راودتن يوسف عن نفسه, तो बादशाह ने उन औरतों को बुलाया और कहा कि तुम्हारा क्या काम था कि तुमने लुभाया यूसुफ को अपने नफ्स की तरफ। तो बोली قلنا حاشا لله, बोली कि अल्लाह ही पाक है हमने यूसुफ में कोई बुराई नहीं पाई थी बल्कि अजीज़े मिस्र की जो बीवी थी वो गलत थी। तो कुरान फरमाता है कि बेशक हसल हक अब हक खुल गया है, अना रवतहु अन नफसी, और जुलेहा ने जान लिया कि वही गलत थी, व इन्नहु लमिनस सादिकीन, और यूसुफ अलैहि सलातो वस्सलाम जो हैं वो सच्चे हैं। ذلك ليعلم أني لم أخنه بالغيب, और यूसुफ ने कहा
कि मैंने ये इसलिए किया कि मैंने खयानत में गायबाना कि मैंने अजीज़े मिस्र ने मुझे अपने घर में रखा था और बेटा बना के रखा था और मैंने उसने जो मुझे रिस्पेक्ट दी थी मैंने उसमें कोई खयानत नहीं की और बेशक अल्लाह हदायत नहीं देता कईदल खाइनीन खयानत करने वालों को. सो दिस इज़ द ट्रांसलेशन ऑफ वर्स 51 एंड 52. So the king asked the women, what happened when you tried to seduce Yusuf? They said, Allah forbid, we know nothing bad about him. Then the chamberlain's wife said, yani ki kisne kaha, and the wife of governor of the Egypt, Azize Misr ki biwi Zulaikha ne kaha, now the truth is out, it was me who tried to seduce him and he told the truth. और हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के बारे में सच्चाई से औरतों ने भी गवाही दे दी और ज़ुलैहा ने भी कह दिया कि यूसुफ़ अलैहिस्सलाम जो हैं वो सच्चे हैं और बेशक वो ही अपने नफ्स की वजह से गुनाहगार थी. ذَلِكَ لِيَعْلَمَ أَنِّي لَمْ أَخُنْهُ بِالْغَيْبِ. Now come to the verse number 52. Yusuf said, Allah, all this is this was so that my master would know I didn't betray him in his absence. Aur ye wo baat thi ke Hazrat Yusuf alaihi salatu salam ke wo aziz e misr the governor of Egypt ke jisne mujhe ghar mein izzat ke sath rakha tha unhone kaha ke ab dekh le ke maine uski amanat mein khayanat nahi ki. I didn't betray him in his absence and Allah does not guard the schemers of cunning plots. The women said, I don't claim to be innocent since human ego continually insist me to do evil except when my Lord shows us his kindness. My Lord is forgiving kind. To phir ye Zulaikha ne kaha tha ke mujhe mere nafs ne gunah karne par ubhara tha aur Yusuf alaihi salatu wassalam bilkul sachche hain. And after that uske baad kya hua tha, Yusuf alaihi salatu wassalam jo the. Now come to the translation of verse 54. وَقَالَ الْمَلِكُ تُونِي بِهِ أَسْتَخْلِصُ لِنَفْسِي. Bring him to me, the king said. پھر یہ سارا واقعہ سننے کے بعد بادشاہ نے کہا, bring Yusuf alayhi salatu salam to me, I will select him for my personal service. Then after he spoke to Yusuf, he said, from this day on, you will hold a position of trust with us. और इसके बाद फिर हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को उनके नॉलेज और उनकी विजडम की बिना पर जो बादशाह वलीद रयान बिन वलीद था उसने हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को अपने सर्विस में यानी कि अपने किंगडम के लिए एक बेहतरीन उनको ट्रेजर बनाया था. और स्कॉलर्स कहते हैं कि हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम जो थे वो ट्रेजर बने थे किंग के साथ और वो उनको बहुत से ड्यूटीज मिल गई थी हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को. कम टू द वर्स नंबर 55 का तर्जमा पढ़ते हैं. قَالَ اجْعَلْنِي عَلَى خَزَائِنِ الْأَرْضِ إِنِّي حَفِيظٌ عَلِيمٌ. Put me in charge of the country stores, said Yusuf. Yusuf अलैहिस्सलाम ने बादशाह से कहा कि आप मुझे बेशक मैं अपने इलम के साथ और अपने हिकमत के साथ अपनी अकल के साथ इस कंट्री को बेहतर अंदाज में चलाऊंगा और मुझे इसके कुछ चार्जेस दे दीजिए यानी कि मुझे इसका कोई चार्ज दे दीजिए. इससे मुराद है कि मुझे इसके कोई ओहदा दे दीजिए. फॉर आई एम अ बेस्ट नॉलेजेबल एंड दैट इज हाउ वी गेव यूसुफ पावर टू एक्सरसाइज इन द लैंड ऑफ इजिप्ट. नाउ अल्लाह सुभान व तआला कुरान में फरमा रहे हैं वर्स नंबर 56 का तर्जुमा है. वकदालिका मकन्ना लि यूसुफ फिल अर्द एंड दैट इज हाउ वी गेव यूसुफ पावर टू एक्सरसाइज इन द लैंड ऑफ इजिप्ट. और फिर उसके बाद अल्लाह फरमाते हैं कि एंड टू लिव वेरेवर ही विश्ड और वो यतबव्वउ मिनहा हैसु यशा और वो बेहतर अंदाज में रहे जिस तरीके से वो रहना चाहता है. नसीबु बिरहमति मन नशाउ वला नदीउ अजरल मुहसिनीन. वी शो आवर काइंडनेस टू हुमएवर वी विश एंड नेवर अलाउ द रिवॉर्ड ऑफ द राइटियस टू बी लॉस्ट. और अल्लाह कभी भी वला अजरुल आखिरत خير الذين آمنوا وكانوا يتقون. اور اللہ تو کبھی بھی اجر کو ضائع نہیں کرتا ان لوگوں کے اجر کو جو اس پر ایمان لاتے ہیں. سو یہاں تک
Alhamdulillah, that's the second part we complete today. Ke Hazrat Yusuf alayhi salatu was salam jo the, kis tarike se Allah subhanahu wa ta'ala ne unko शैतान के मकर से और उन औरतों के शैतानी फरेब से बचाकर अल्लाह ने उनको उनके सब्र की बिना पर एक बहुत बड़ा मर्तबा अता फरमाया था और हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम इजिप्ट में जोसेफ ही वाज स्टेड एज ए मिनिस्टर इन द किंगडम ऑफ इजिप्ट के हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम जो थे उनको इस तरीके से अल्लाह ने बेहतरीन मकाम और बेहतरीन मर्तबा अता फरमाया था। ये आज हमने पढ़ा है यूसुफ अलैहिस्सलाम की जो सूरह यूसुफ को आज हमने कंप्लीट किया है इस रकू तक इंशाल्लाह अब 57 तक पढ़ा है और जो हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम का जो थर्ड पार्ट है व्हेन ही बिकेम अ किंग एंड उन्होंने जो कैसे किंग बनने तक एंड व्हेन ही मेट हिज ब्रदर्स और फिर अल्लाह ने जब उनकी जुदाई को उनके बाप से जुदाई को खत्म किया था इंशाल्लाह ये हम अपने थर्ड पार्ट में सूरह यूसुफ में कल पढ़ेंगे। आज के लिए इतना ही दरसे कुरान तो हमें इस सूरह यूसुफ से क्या लेसन मिलता है जो आज हमने पढ़ा अता करता है और हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम आपके भाइयों ने आपको अंधेरे कुएं में डालना चाहा अल्लाह ने आपको अजीज मिस्र के महल में रखा आपके भाइयों ने आपको आपके साथ इतनी ज्यादती की अल्लाह ने आपको अच्छा और बेहतरीन लग्जरियस लाइफस्टाइल दिया उसके बाद अजीज मिस्र की बीवी जुलेखा ने आपको गुनाह की तरफ माइल करना चाहा और आपको जेल में भेजा और अल्लाह ने आपके सब्र की बिना पर और आपके तवक्कुल की बिना पर अल्लाह ने आपको जेल से निकालकर अल्लाह ने आपको मिस्र में बेहतरीन मर्तबा और मनसब अता फरमाया कि आप वहाँ की गवर्नमेंट में रहे थे और आप एक बेहतरीन ट्रेजर थे और बेहतरीन तरीके से मिस्र में जो थे आपने बहुत अच्छे अंदाज में अपने जो मनसब और अपना जो चार्ज था उसको अच्छे तरीके से निभाया था। तो अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह करीम हमें हमेशा अपनी रहमतों के साथ और अपनी बरकतों के साथ ज़िंदगी के तमाम आजमाइशों से महफूज फरमाए और कभी भी ज़िंदगी में कोई ऐसी आजमाइशें और तकलीफ़ें आएं तो अल्लाह हमें उन पर सब्र करने की तौफीक अता फरमाए। क्यों अल्लाह कुरान में ये सारी स्टोरीज़ में फरमा रहा है कि हम नेकोकारों का अजर ज़ाया नहीं करते हम सब्र करने वालों का अजर ज़ाया नहीं करते इसलिए कि अल्लाह हमें कह रहा है कि आप सब्र करोगे तो अल्लाह आपको भी बेहतरीन अजर से नवाजेगा। इंशाल्लाह कल के दरसे कुरान में द थर्ड पार्ट ऑफ सूरह यूसुफ आई विल एक्सप्लेन टू यू। मेरी अल्लाह से दुआ है कि आज के इस दरसे कुरान को अपनी बारगाह में कबूल और मंजूर फरमाए जो मैंने सुना जो आपने सुनने की कोशिश की अल्लाह पाक हम सबको समझ कर इस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। इस रमज़ानुल मुबारक की बाबरकत घड़ियों में बाबरकत साथों में अल्लाह करीम हम सब की इबादत को अपने बारगाह में कबूल और मंजूर फरमाए और हमें हसद बुगज अपने नफ्स की ख्वाहिश की पैरवी करने वाले जो लोग हैं और जो शैतानी वसवसे हैं शैतानी काम हैं अल्लाह करीम हम सबको शैतान के शर से हमारे बच्चों को शैतान के शर से महफूज फरमाए। व आखिर दावाना अनिलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन रब्बना तकब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम व तुब अलैना इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु। अता करता है और हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम आपके भाइयों ने आपको अंधेरे कुएं में डालना चाहा अल्लाह ने आपको अजीज मिस्र के महल में रखा आपके भाइयों ने आपको आपके साथ इतनी ज्यादती की अल्लाह ने आपको अच्छा और बेहतरीन लग्जरियस लाइफस्टाइल दिया उसके बाद अजीज मिस्र की बीवी जुलेखा ने आपको गुनाह की तरफ माइल करना चाहा और आपको जेल में भेजा और अल्लाह ने आपके सब्र की बिना पर और आपके तवक्कुल की बिना पर अल्लाह ने आपको जेल से निकालकर अल्लाह ने आपको मिस्र में बेहतरीन मर्तबा और मनसब अता फरमाया कि आप वहाँ की गवर्नमेंट में रहे थे और आप एक बेहतरीन ट्रेजर थे
और बेहतरीन तरीके से मिस्र में जो थे आपने बहुत अच्छे अंदाज में अपने जो मनसब और अपना जो चार्ज था उसको अच्छे तरीके से निभाया था। तो अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह करीम हमें हमेशा अपनी रहमतों के साथ और अपनी बरकतों के साथ ज़िंदगी के तमाम आजमाइशों से महफूज फरमाए, और कभी भी ज़िंदगी में कोई ऐसी आजमाइशें और तकलीफ़ें आएँ तो अल्लाह हमें उन पर सब्र करने की तौफीक अता फरमाए। क्यों? अल्लाह कुरान में ये सारी स्टोरीज़ में फरमा रहा है कि हम नेकोकारों का अजर ज़ाया नहीं करते, हम सब्र करने वालों का अजर ज़ाया नहीं करते, इसलिए कि अल्लाह हमें कह रहा है कि आप सब्र करोगे तो अल्लाह आपको भी बेहतरीन अजर से नवाजेगा। इंशाल्लाह कल के दरसे कुरान में द थर्ड पार्ट ऑफ सूरह यूसुफ आई विल एक्सप्लेन टू यू। मेरी अल्लाह से दुआ है कि आज के इस दरसे कुरान को अपनी बारगाह में कबूल और मंजूर फरमाए। जो मैंने सुना, जो आपने सुनने की कोशिश की, अल्लाह पाक हम सबको समझ कर इस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। इस रमज़ानुल मुबारक की बाबरकत घड़ियों में, बाबरकत साथों में अल्लाह करीम हम सब की इबादत को अपने बारगाह में कबूल और मंजूर फरमाए, और हमें हसद बुगस अपने नफ्स की ख्वाहिश की पैरवी करने वाले जो लोग हैं और जो शैतानी वसवसे हैं, शैतानी काम हैं, अल्लाह करीम हम सबको शैतान के शर से, हमारे बच्चों को शैतान के शर से महफूज फरमाए। व आखिर दावाना अनिलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, रब्बना तकब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम, व तुब अलैना इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।